दुनिया में एक ऐसा पौधा है जो हिलते डुलते हुए नाचता हुआ लगता है। इसे डांसिंग प्लांट डेस्मोडियम जायरेंस कहा जाता है। यह पौधा मुख्य रूप से एशिया में पाया जाता है और इसकी छोटी छोटी पत्तियां अपने आप लगातार हिलती रहती हैं, जैसे कोई संगीत पर नाच रहा हो। इस पौधे की ये हरकत किसी हवा के कारण नहीं होती, बल्कि ये एक आंतरिक जैविक प्रक्रिया है। इसकी पत्तियों के आधार पर मौजूद विशेष कोशिकाएं मोटर सेल्स पानी के दबाव टर्गर प्रेशर को बदलती हैं, जिससे पत्तियां ऊपर नीचे और गोल गोल घूमती हैं। ये गति कभी कभी इतनी स्पष्ट होती है कि इसे आंखों से देखा जा सकता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि ये मूवमेंट पौधे को अधिक प्रकाश सनलाइट प्राप्त करने में मदद करता है, जिससे वो फोटोसिंथेसिस बेहतर तरीके से कर पाता है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि संगीत के कंपन वाइब्रेशन से इसकी गति तेज हो सकती है, हालांकि ये पूरी तरह सिद्ध नहीं है।